हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल भागेश अनबॉक्सर। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ ओप्पो A5 2020, जो कि है 4GB रैम 64GB इंटरनल मेमोरी के साथ। इसमें है अल्ट्रा वाइड क्वाड कैमरा, 500 mAh बैटरी, स्नैपड्रैगन 665 गेम बूस्टर 2.0 के साथ है, और इसमें मिलता है ड्यूल स्पीकर डॉल्बी एटॉमिक के साथ। तो इसके अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें कुछ सिमट्री इंजेक्टर मिल जाता है। ये कुछ मैनुअल बुक्स है, और ये है हार्ड केस कवर, ये केस, और बॉक्स में हमें मिलता है ये है हमारा स्मार्टफोन। वाइट कलर में मैं ऑर्डर किया था, डेज़लिंग वाइट में। इसको साइड में रखते हैं। बॉक्स में क्या क्या मिलता है देखते हैं। बॉक्स में हमें एक मिलता है ट्रैवल एडाप्टर। ये है, हमें ट्रैवल एडाप्टर मिल जाता है। इसमें हमें मिलता है ईयरफोन। इस तरह से कुछ ईयरफोन मिल जाते हैं हमें। और यहाँ मिलती है USB टाइप C केबल। ये हमें मिल जाती है USB टाइप C केबल है। मेरा USB टाइप C केबल। बॉक्स में साइड हमारा स्मार्टफोन देखते हुए, तो है हमारा स्मार्टफोन। वाइट कलर में मैंने ऑर्डर किया था, डेज़लिंग वाइट। काफ़ी बढ़िया लुक है। इसमें रेनबो के भी शेड्स देखने के लिए मिल जाते हैं हम लोग को। इसे स्टार्ट करके देखते हैं। डेज़लिंग वाइट के कलर में मिल जाते हैं हमको। कैमरा भी काफ़ी बढ़िया है, देख सकते हैं आप। काफ़ी बढ़िया पिक आई। टाइप C इसमें ड्यूल स्पीकर में भी मिल जाते हैं। इसमें ड्यूल स्पीकर का फायदा है। There's no need to wonder because you're listening to Dolby Atmos. If sound could be. इसकी वीडियो क्वालिटी तो यही है हमारा Oppo A5 2020। काफ़ी बड़ा लुकिंग के साथ है, और इसके और भी आप इसके रिव्यू लाते रहूँगा मैं। तो सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल and press the bell icon for new updates. Thank you for watching my video.